हेलो फ्रेंड्स, जागृति वेज फूड में आपका स्वागत है और मैं हूं जागृति भट्ट। आज हम बनाएंगे हरी मिर्च का ठेचा। बहुत ही फेमस है महाराष्ट्र भर में और इसे आप रोटी भाकरी के साथ खा सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने मिर्ची ली है, उसके हम इस तरह से डंठल निकाल लेंगे। और यहाँ पे लहसुन की कली के हमने छिलके निकाल लिए और इसे हम रोस्ट कर लेंगे। थोड़ा सा ऑयल डालेंगे तवे में और इसे अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। एकदम सिंपल रेसिपी है पर बहुत ही स्वादिष्ट बनता है ये ठेचा फ्रेंड्स। तो देखो ये रोस्ट हो चुका। बहुत ज़्यादा हमें इसे जलाना नहीं है, बस थोड़ा रोस्ट कर लें अच्छे से। तो देखो ये रोस्ट कर लिया। अभी ठंडा होने के बाद हमने मिक्सर जार में ले लिया। थोड़ा ठंडा किया है हमने और इसमें नमक डाल के इसे अच्छे से क्रश कर लेंगे। तो ये ठेचा हमारा बिल्कुल रेडी हो गया। तो दूसरा तरीका मैं यहाँ पे दिखाऊंगी। तो बिल्कुल उसी तरह से मिर्ची के हम डंठल निकाल लेंगे और यहाँ पे हम मिर्ची और लहसुन मिक्सर जार में डाल देंगे। और अभी हम इसमें डालेंगे मूंगफली के दाने, थोड़े से 15-20 जितने। और अभी मिक्सर जार इसमें नमक डालेंगे और मिक्सर जार को बंद करके हम इसे अच्छे से हाफ क्रश करना है हमें। बहुत ज़्यादा क्रश नहीं करना है, आप देख सकते हैं। तो ये क्रश हो गया। तो देखो ये अच्छे से क्रश कर लिया हमने। अभी हम इसे रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पे ऑलरेडी तवा हमारा गरम है। इसमें हमने तेल डाल दिया 1 चम्मच जितना और उसमें हमने जो ये ठेचा तैयार किया है क्रश करके मूंगफली के दाने वगैरह वो डाल देंगे और इसे थोड़ी देर अराउंड यहाँ पे 1 से 2 मिनट तक हम इसे रोस्ट करेंगे। गैस की फ्लेम को एकदम मीडियम हाई रखा है हमने। हाई फ्लेम पर ये ठेचा जो है जल जाएगा, इसका टेस्ट बिगड़ सकता है, तो इस बात का ध्यान रखें। तो देखो ये अच्छे से रोस्ट कर लिया। थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा तब तक हम इसे रोस्ट करेंगे ताकि अच्छे से इसका फ्लेवर आ जाए। तो देखो ये हो गया। अभी हम इसे डिश में निकाल लेंगे और इसे आप कोई भी कंटेनर में भरकर ज़्यादा दिन तक आप इसे संभाल के रख सकते हैं। फ्रिज में भी रख सकते हैं और फ्रिज के बाहर भी रख सकते हैं। ज़्यादा दिन तक रहेगा, ये बिगड़ेगा नहीं और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स बनाइए और अपने अनुभव हमारे साथ जागृति वेज फूड पर शेयर करें। बताएं कैसी लगी आपको रेसिपी। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। थैंक यू।